जय गुरु महाराज। जड़ चेतन जग जीव जता, सकल राम मैं जान। बंदो सबके पद कमल, सदा जर जुग पान। जगत में जितने जड़ और चेतन जीव हैं, सबको जानकर मैं उन सबके चरण कमलों की सदा दोनों हाथ जोड़कर वंदना करता हूं। देव तनुज नर नाग खग, प्रेत पितर गंधर्वा। बंदो किन्नर रज निचर, कृपा करहु अवसरवा। देवता दैत्य मनुष्य नाग पक्षी प्रेत पितर गंधर्व किन्नर और निशाचर सबको मैं प्रणाम करता हूँ। अब सब मुझ पर कृपा कीजिए। आकर 4,84,00,000 जात जीव जल थल नभवासी। सिया राम मैं सब जग जानी, करहु प्रणाम जौर जुग पान। 84 लाख योनियों में 4 प्रकार के स्वेदज, अंडज, उद्दिज, जरायुज जीव जल, पृथ्वी और आकाश में रहते हैं। उन सब से भरे हुए इस सारे जगत को श्री सीताराम मैं जानकर मैं दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूं। जान कृपा कर किंकर माहू, सब मिल करहु छाड़ी छल छाहु। निज बुद्धि बल भरोसा मोहि नाहि, ताते विनय करहु सब पाहि। मुझको अपना दास जानकर कृपा की खान आप सब लोग मिलकर छल छोड़कर कृपा कीजिए। मुझे अपने बुद्धि बल का भरोसा नहीं है, इसलिए मैं सबसे विनती करता हूं। करन चाहु रघुपति गुण गाह, लघुमति मोर चरित अवगाह। सूझन एकौ अंक पाहु, मन मति रंक मनोरथ राहु। मैं श्री रघुनाथ जी के गुणों का वर्णन करना चाहता हूँ, परंतु मेरी बुद्धि छोटी है और श्री राम जी का चरित्र अथाह है। इसके लिए मुझे उपाय का एक भी अंग अर्थात कुछ भी लेश मात्र भी उपाय नहीं सूझता है। मेरे मन और बुद्धि कंगाल है, किंतु मनोरथ राजा है। मति अति नीच ऊच रुचि आछि, चाहै अमय जग जुरहि न जाछि। क्षमय है सज्जन मोर ढिठाई, सुनिहि बाल बचन मन लाई। मेरी बुद्धि तो अत्यंत नीची है और चाह बड़ी ऊंची है। चाह तो अमृत पाने की है, पर जगत में जुड़ती छाछ भी नहीं है। सज्जन मेरी ढिठाई को क्षमा करेंगे और मेरे बाल बचनों को मन लगाकर प्रेम पूर्वक सुने। जाओ बालक कहतो तरी बात, सुनहि मुदित मन पितु अरु माता। हसी है कोर कुटिल को बिचारी, जे पर दूषण भूषण धारी। जैसे बालक जब तोतले वचन बोलते हैं तो उसके माता पिता उन्हें प्रसन्न मन से सुनते हैं, किंतु क्रूर कुटिल और बुरे विचार वाले लोग जो दूसरों के दोषों को ही भीषण रूप से धारण किए रहते हैं, अर्थात जिन्हें दोष प्यारे लगते हैं, हंसे।
निज कवित कहीं लागन अनेका, सरस हहु अथवा यति फीका। जे पर भनित सुनत हर साई, ते बर पुरुष बहुत जग नाहि। रसीली हो या अत्यंत फीकी, अपनी कविता किसी अच्छी नहीं लगती, किंतु जो दूसरों की रचना को सुनकर हर्षित होते हैं, ऐसे उत्तम पुरुष जगत में बहुत नहीं। जग बहु नर सर सरि सम भाई, जे जिन बाढ़ी बढ़ही जल पाई। सज्जन सकृत सिंधु सम कय, देखे पूर विधु बाढ़हि जय। हे भाई, जगत में तालाब और नदियों के समान मनुष्य अधिक है, जो जल पाकर अपने ही बाढ़ से बढ़ते हैं, अर्थात अपने ही उन्नति से प्रसन्न होते हैं। समुद्र सातो, कोई एक ही बिरला ही सज्जन होता है, जो चंद्रमा को पूर्ण देखकर दूसरे का उत्कर्ष देखकर उमड़ पड़ता है। भाग छठ अभिलाष बड़ा, करहु एक विश्वास। पै है सुख सुनि सुजन सवा, खल करी है उपहास। मेरा भाग छोटा है और इच्छा बहुत बड़ी है, परंतु मुझे एक विश्वास है कि इसे सुनकर सज्जन सभी सुख पावेंगे और दुष्ट हंसी उड़ावेंगे। खल परिहास है हित मारा, काक कहे कल कंठ कठोर। हसी है बखदा दुर्चातक, हसहि मलिन खल विमल बत कहे। किंतु दुष्टों के हंसने से मेरा हित ही होगा। मधुर कंठ वाले कोयल और कौवे तो कठोर ही कहा करते हैं, जैसे बगुले हंस को और मेढक पपीहे को हंसते हैं, वैसे ही मलिन मन वाले दुष्ट निर्मल वाणी को हंसते हैं। कवित रसिक न राम पद ने, तिन कहाँ सुखद हास रसए। भाषा भनित भोर मति मारी, हसिवे जग हसे नहीं खोरी। जो ना तो कविता के रसिक है और ना जिनका श्री रामचंद्र के चरणों में प्रेम है, उनके लिए तो यह कविता सुगध हास रस का काम देगी। प्रथम तो यह भाषा की रचना है, दूसरे मेरे बुद्धि भोली है, इससे यह हंसने का जोग ही है। हंसने में कोई उन्हें दोष नहीं। प्रभु पद प्रीत न साम मुझने की, तिनहि कथा सुनि लागहि फीकी। हरिहर पद रति मति न कुतर की, तिन कहा मधुर कथा रघुबर की। जिन्हें ना तो प्रभु के चरणों में प्रेम है और न अच्छी समझ ही है, उनको यह कथा सुनने में फीकी लगेगी। जिनकी श्रीहरि भगवान विष्णु और श्रीहरि भगवान शिव के चरणों में प्रीति है, जिनकी बुद्धि कुतर्क करने वाली नहीं है, जो श्रीहरि हर में भेद किया ऊंच नीच की कल्पना नहीं करते, उन्हें श्री रघुनाथ जी की कथा मीठी लगेगी। राम भगत भूषित जिया जान, सुनी है सुजन सराही सुवान। कवि नहाहु नहीं बचन परवीन, सकल कला सब विद्याहीन। सज्जनगण इस कथा को अपने जी में श्री राम जी की भक्ति से भूषित जानकर सुंदर वाणी से सराहना करते हुए सुनेंगे। मैं ना तो कवि हूँ, न बाग रचना में ही कुशल हूँ, मैं तो सब
कलाओं तथा सब विद्याओं से रहित हो। आखर अर्थ अलंकृत नाना, छंद प्रबंध अनेक विधान, भाव भेद रस भेद अपार, कवित दोष गुण विविध प्रकार। नाना प्रकार के अक्षर, अर्थ और अलंकार, अनेक रस की छंद रचना, भाषा और रसों से अपार भेद और कविता के भांति भांति के गुण दोष होते हैं। कविता विवेक एक नहीं मारे, सत्य कहा हो लिखी कागद करे। इनमें से काव्य संबंधी एक भी बात का ज्ञान मुझ में नहीं है। यह मैं कोरे कागज पर लिखकर शपथ पूर्वक सत सत कहता हूँ। भनित मोर सब गुण रहित, विश्व विदित गुण एक, सब विचार सुनी है सुमति, जिनके विमल विवेक।